डॉक्टर मार्क वर्कले मसीह अगुवाई विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं और परमेश्वर की आवाज को सुनने की उनकी अग्रिम शिक्षा के लिए प्रसिद्ध हैं। 1972 से उन्होंने 6 महाद्वीपों पे प्रभु की देह को पवित्र आत्मा के साथ घनिष्ठता से जीना सिखाया है। इस विषय का शीर्षक है परमेश्वर की आवाज को कैसे सुने। मार्क हमें सिखाते हैं कि बाइबिल के अनुसार दर्शन और लेख को मिलाकर किस प्रकार परमेश्वर की ओर से आने वाले स्वाभाविक विचारों को हम जान सकते हैं। इस विषय का लक्ष्य यह है कि प्रतिदिन आप परमेश्वर की ओर से सुनकर लिखें। ऐसा करने के द्वारा आप जीवित परमेश्वर से बात कर सकते हैं। यह इसका 8वां सत्र है। इस विषय का नाम है कैसे दर्शन देखने की दक्षता को आप बढ़ा सकते हैं। We want to welcome you back to this next session on how to hear God's voice. कैसे परमेश्वर की आवाज को सुनेंगे, उसके अगले सत्र में हम आपका स्वागत करते हैं। We said there's 4 keys to hearing God's voice. हमने आपसे कहा कि परमेश्वर की आवाज सुनने के लिए 4 कुंजियां How, हैं। how about if we repeat these together? कैसा होगा यदि हम इसको दोहराएं तो? And there's hand motions, let's do those also. हाथों के इशारे के द्वारा हम करते हैं। Key number 1 was stillness. अब पहला कुंजी जो है शांत रहना। Key number 2 was vision. दूसरा कुंजी देखना। Key number 3 was spontaneity. और तीसरा जो कुंजी है वो स्वाभाविक। And key number 4 was journaling. और चौथा कुंजी लिखना। All right, 4 keys to hearing God's voice. 4 कुंजियां परमेश्वर की आवाज को सुनने के लिए। In this session, we're continuing to talk about using the eyes of our heart and using vision. इस सत्र में हम लगातार इस बात को देखेंगे कि अपने हृदय की आंखों का व्यवहार करते हुए परमेश्वर का दर्शन देखेंगे। And how can we develop the use of the eyes of our heart? और किस प्रकार हमारे हृदय की आंखों का हम व्यवहार कर सकते हैं। One of the principles is that we can meet Jesus on the screen inside of our mind. और एक विचार ये है कि हमारे दिमाग के अंदर जो तस्वीर है वहां हम यीशु के साथ मिल सकते हैं। And it really is Jesus that you're meeting on the screen inside your mind. और आपके दिमाग में आप ध्यान दें वो यीशु ही है जिससे आप मिल रहे हैं। Would you turn with me to Daniel chapter 7? और आइए मेरे साथ निकालिए दानियल उसका 7 अध्याय। Daniel's a great seer. और दानियल जो है एक बहुत अच्छा दर्शन देखने वाला है। Now there's some people in America who teach that you cannot meet Jesus on the screen inside your mind. और कुछ लोग अमेरिका में ये सिखाते हैं कि आपके दिमाग के अंदर अब यीशु का तस्वीर नहीं देख सकते। They say people that teach that are wrong. और वो लोग कहते हैं जो इस बात को सिखाते हैं वो गलत हैं। And they say all it really is just a vain imagination or it's an evil spirit. और वो ये कहते हैं कि उनका सोच बेकार है या अगर वो कुछ देखते तो दुष्ट आत्मा को देखते हैं। But you're not really meeting Jesus on the screen inside your mind. आपके दिमाग के अंदर जो पर्दे हैं आप उसमें यीशु से मुलाकात नहीं कर रहे हैं। So let's go and see what the Bible says. और आइए देखते हैं कि उसके विषय में बाइबल क्या कहता है। Daniel 7 verse 1. दानियल उसका 7 का 1। It says, in the first year of Belshazzar, king of Babylon, Daniel saw a dream and visions in his mind. बाबिलोन के राजा बेलशस्सर के पहले वर्ष में दानियल पलंग पर अपनी दिमाग में स्वप्न और दर्शन देखा। So my translation does say he saw this vision in his mind. और मेरा अनुवाद ये कहता है कि दानियल अपने दिमाग में इस स्वप्न और दर्शन को देखा। Some translations don't mention mind, but the word mind is there in the Hebrew. और कुछ अनुवाद में जो मन या दिमाग का व्यवहार नहीं हुआ है लेकिन इब्रानी अनुवाद के अनुसार मन का इस्तेमाल किया गया है। And a little bit later in this chapter, even in your translation, it will probably say mind. और उसी अध्याय में एक पद में वहां मन शब्द का इस्तेमाल किया गया है। So he's in this vision, and let's pick the vision up in verse 13. और आइए 13 अध्याय में उसका 13 पद में उसका दर्शन को देखते हैं। I kept looking in the night visions, and behold, with the clouds of heaven, one like a son of man was coming. मैंने रात में स्वप्न में देखा और देखे मनुष्य के संतान सा कोई आकाश के बादलों के समेत आ रहा है। And he came up to the Ancient of Days, and he was presented before him. और वह उस अति प्राचीन के पास पहुंचा और उसको वो उससे समीप लाए। And to him was given dominion, glory, and a kingdom. तब उसको ऐसी प्रभुता, महिमा और राज्य दिया गया। All right, so let's go on to verse. So, who is the Son of Man? और मनुष्य का संतान कौन है? That would be Jesus. और वो यीशु है। And who's the Ancient of Days?
अनादिकाल का परमेश्वर कौन है? That would be the Father. वो पिता है। Let's go to verse 15. और आइए 15 पद को देखते हैं। As for me, Daniel, my spirit was distressed within me, and the visions in my mind kept alarming me. मुझ दानियल का मन विकल हो गया और जो कुछ मैंने अपनी मन में देखा था उसके कारण मैं घबरा गया। And so your translation probably says this happened in his mind. आपके अनुवाद शायद ये कहता होगा कि वो उसके दिमाग में हुआ। So in his mind, who's he going to meet? उसके दिमाग के अंदर वो किससे मिलने जा रहा है? He's going to meet Jesus, वो and यीशु से मिलने जा रहा है। he's going to meet God the Father वो पिता परमेश्वर से मिलने जा रहा है। on the screen inside of his mind. दिमाग के अंदर उसके पर्दे में। So the question is, was that a real, true vision? और सवाल ये है, क्या वो सच्चा और वास्तविक दर्शन है? Or was that a vain imagination? या वो बेकार की सोच था? Was that an evil spirit? क्या वो दुष्ट आत्माएं थे? No, that was a true vision from Almighty और God. नहीं, वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर के ओर से सच्चा दर्शन था। He meant God on the screen inside of his mind. उसके दिमाग के अंदर जो पर्दे हैं वहां वो परमेश्वर से मिला। So people who teach that you can't do that, it's wrong. और लोग जो ये सिखाते कि आप वैसा नहीं कर सकते वो गलत है। And if you and I have fear and doubt about was that really Jesus, the Bible said it really was Jesus. अगर आप और मेरे दिमाग में अगर संदेह होगा क्या वो वास्तव में यीशु है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो यीशु ही है। Because my mind used to tell me a real vision is a lot more intense than that. और क्योंकि मेरा दिमाग कहता है सच्चा दर्शन जो है उससे और भी अधिक स्वच्छ होता है। It's got to be like what Paul did on the Damascus Road. और वो इस प्रकार के होगा दमस्कस के रास्ते पौलुस के साथ जैसा हुआ था। He heard thunder and he heard a big sound in the sky. वो आसमान में बिजली चमकते हुए सुना। And there was a blinding light and he fell off his horse. और वो उसका आंखें अंधा हो गया, वो घोड़े में से नीचे गिर गया। And he was blind for 3 days. 3 दिन तक वो अंधा बना रहा। Well, that's one way to get a vision. हाँ, एक प्रकार दर्शन उसी रीति से मिलती है। But it's not the only way to get a vision. लेकिन दर्शन पाने का वो केवल एक ही तरीका नहीं था। Jesus said he saw vision all the time. यीशु ने कहा वो हमेशा दर्शन देखा करता था। He wasn't falling down and going blind all the time. वो हमेशा नीचे गिर के अंधा नहीं होता था। He was standing up, receiving pictures from God and ministering them forth. वो खड़े होकर परमेश्वर की ओर से तस्वीर पाता था और सेवा करता था। And that's what you and I can do. आप और मैं वैसा कर सकते हैं। We can do what Daniel did. जो दानियल ने किया हम भी कर सकते हैं। Because this Bible is meant to be lived. और ये बाइबल जो है जीने के लिए बनाया गया है। These are people who went on before us and we should have similar experiences ourselves. और ये वैसे लोग हैं जो हमारे पहले जी चुके हैं और हमारे भी अनुभव उन्हीं के जैसा होना है। So I'd like you to confess this with me. अब मैं चाहूंगा कि मेरे साथ आप इस बात के अंगीकार करें। Say the Bible is meant to be lived. और आप कहें कि बाइबल मेरे जीने के लिए बनाया गया है। I can do these things that are in the Bible. जो बाइबल में है उसे मैं कर सकता हूँ। I can meet Jesus on the screen inside my mind. मेरे मन के अंदर जो पर्दे हैं वहां मैं यीशु को मिल सकता हूँ। And that is a valid vision. वो एक वैध दर्शन है। I will do that. मैं वैसा करूंगा। And any fear or doubt or unbelief within me, मेरे अंदर कोई डर और संदेह अविश्वास है, I break it in the name of Jesus. यीशु के नाम से उसे मैं तोड़ देता हूँ। I bind it. मैं उसे बांध देता हूँ। I command it to leave me in Jesus' name. मैं हुक्म देता हूँ यीशु के नाम से चला जाए। I am a believer. मैं एक विश्वासी हूँ। I believe the Bible works in me. मैं विश्वास करता हूँ कि बाइबल मेरे अंदर काम करता है। Anything contrary to that can leave me now. बाइबल के विरुद्ध में अगर कोई भी चीज है इसी समय मुझे छोड़ के चला जाए। In Jesus' name. यीशु के नाम से। Amen. आमीन। Amen. आमीन। Now let's read one more verse. आइए और एक पद को पढ़ते हैं। Verse 16 of the same chapter. उसी अध्याय का 16 पद को। I approached one of those who was standing by, began to ask him the exact meaning of this, and he told me the meaning. तब जो लोग पास खड़े थे उनमें से एक के पास जाकर मैंने उन सारी बातों को भेद पूछा। उसने यह कहकर मुझ उन बातों का अर्थ समझाया। My question to you is this. मेरा सवाल आपके लिए यह है। He approached somebody standing by where? उसके बगल में कोई खड़ा था। वो व्यक्ति कहाँ खड़ा था?
It was in the vision in his mind. उसके दिमाग के अंदर दर्शन में। And he said to that person, do you want to talk to me about what's going on in this vision? और वो उस व्यक्ति को पूछता है, ये दर्शन में जो कुछ भी बातें हो रही है, क्या आप मुझे समझाएंगे? So he begins to dialogue with the characters in the vision. दर्शन में जो व्यक्ति उनको नजर आता है, उसके साथ वो बातचीत करने लगते हैं। I'd like you to say, I can do that. अब मैं चाहता हूं कि आप वैसा ही करें, Because the Bible is meant to be lived. क्योंकि बाइबल जो है हमारे जीने के लिए बनाया गया है। If Daniel can do it, I can do यदि it. दानियल कर सकता था तो मैं भी कर सकता हूं। Say this, according to my faith, मेरे साथ कहें, मेरे विश्वास के अनुसार may it be unto me. होने दे कि मेरे साथ हो। I choose to believe I can live all of this. और मैं आज इस बात को चुन लेता हूं, मैं विश्वास करता हूं कि मैं बाइबल के अनुसार जी सकता हूं, In Jesus' name. यीशु के नाम से। Amen. आमीन। Because if you believe you can do it, यदि आप विश्वास करते कि आप कर सकते हैं, then you can do it. तब आप कर सकते हैं। If you believe you can't do it, यदि आप विश्वास करते कि आप कर नहीं सकते हैं, then you can't do it. तब आप नहीं कर सकते। So the choice is really yours. चुनाव आपको करना होगा। And I believe that every major step of spiritual growth in our lives मैं विश्वास करता हूं हमारे विश्वास में बढ़ने का, आत्मिक जीवन में बढ़ने का हर एक कदम, it's a step of faith ये विश्वास का कदम है। where we take one more section of scripture और जब हम बाइबल का और एक पद को लेते हैं and we say, I can live that section of scripture. और हम ये कहते हैं, इस वचन के अनुसार मैं अपने जीवन बिता सकता हूं। I used to think that spiritual growth was growth theologically. और मैं ये सोचता था आत्मिक बढ़ोतरी का मतलब ये है कि मसीह धर्म ज्ञान से बढ़ते जाना। But now I believe it's steps of faith लेकिन आज मैं विश्वास करता हूं कि वो विश्वास का कदम है। where I appropriate this and say, I can and I will do this. और जब मैं इस बात को अंगीकार करता हूं, मैं इस काम को कर सकता हूं। All right, now there's one more principle on using vision that I want to share with you. और दर्शन का इस्तेमाल करने के लिए और एक कुंजी आपके सामने मैं बांटना चाहूंगा। And the principle is that we can prime the pump by painting the first scene and letting God move that into a vision. हम पहले दिमाग में एक तस्वीर को आरंभ करके अपने दर्शन को आगे बढ़ा सकते हैं। Now, when I say prime the pump, I'm thinking of these old-fashioned pumps we used to have. और जब मैं ये बात को आपको कहता हूं कि पंप को शुरू करना, इसका मतलब ये नहीं कि पुराने जमाने में जो हाथ पंप चलाते थे वो नहीं। It would have a handle that you would pump up and down. और उसमें एक हत्था होता है जो आपको हिलाना होता है। And to get the water started, you would dump a little bit of water in the top as you pump the handle. और अब हत्था चलाते रहेंगे, उसमें कुछ पानी डाल देंगे, फिर अब हत्था चलाते रहेंगे। And then the water would catch and it would just come from deep in the ground. और जब दोनों पानी का मिलन हो जाएगा, उसके बाद जमीन के अंदर से पानी उमड़ने लगेगा। So I think it's okay for us to prime the pump by painting the first scene and asking Jesus to take it into a vision. और जैसे पंप में पहले थोड़ा पानी डाला जाके पंप को शुरू किया जाता है, उसी प्रकार अपने दिमाग में एक तस्वीर को सोच के अगर हम अपने दर्शन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, मैं सोचता कि वो ठीक है। And the easiest way I know to begin with a scene is to go to a gospel story. और सबसे आसान तरीका जो मैं सोच सकता हूँ वो ये है कि सुसमाचार की किसी एक कहानी के बारे में आप सोचना शुरू करें। Picture Jesus there with the multitudes और यीशु जो है एक भीड़ के साथ खड़े, इस बात को आप सोचें। and put yourself in the scene as one of the characters. आप उस तस्वीर में एक चरित्र के रूप में अपने आप को सोचना शुरू करें And then just tune to flow और तब आप बहने दें and ask the Lord whatever you want to ask him और परमेश्वर से आप जो कुछ पूछना चाहते हैं आप पूछ लें। and just begin to journal out whatever's coming back to you. जो कुछ भी आपके दिमाग में आ रहा है स्वाभाविक रूप में, उसे आप लिखना शुरू करें। And then the other thing we can do is just simply picture things we know are true biblically. और एक काम हम कर सकते हैं, बाइबल के अनुसार जो तस्वीरें सत्य है उसको हम सोचना शुरू करें। Now, some people will have a little problem with this. कुछ लोगों के साथ थोड़ा समस्या हो सकता है इससे लेकर। And they'll say, I don't want you priming the pump. अब मैं ये नहीं चाहूंगा कि आप जो है पंप को शुरू करें। So how about if we go to a place in the Bible where a prophet primed the pump and then a vision erupted? और उस तस्वीर को अगर हम देखें, उस कहानी को, जहां एक भविष्यवक्ता अपने दर्शन का शुरुआत करता है, उसके बाद परमेश्वर उसके दर्शन देना शुरू करता है। I'd like you to turn in your Bibles to Revelation chapter 4, verse 1.
प्रकाशित वाक्य उसका 4 अध्याय उसका पहला पद हम पढ़ेंगे। Now, this is John, ये यूहन्ना है and he's already seen a vision that went on for 3 chapters. और वो पहले से एक दर्शन देख रहा है जो पहले 3 अध्याय में वो लिख रहा है। It was the 7 churches of Asia Minor. वो एशिया महाद्वीप का 7 कलीसियाओं के बारे में है। And this vision gets over at the end of chapter 3. 3 अध्याय के अंतिम में ये दर्शन खत्म हो जाता है And he would like another vision to begin. और वो चाहता है कि उसे और एक दर्शन मिले। So if you and I have had a vision from God and we'd like a second vision, what could we do? और यदि आप और मैं परमेश्वर से और एक दर्शन पाना चाहेंगे तब हमें क्या करना होगा? Let's see what John does. आइए देखते हैं कि यूहन्ना क्या करता है। He says, after these things I looked. इन बातों के पश्चात मैंने दृष्टि की। So if we want a vision, step 1 is to look for a और vision. यदि हम दर्शन देखना चाहते हैं तो हमें अपनी आंखों के द्वारा दर्शन देखने के लिए इच्छा रखना होगा। Now that's very basic teaching. और वो तो बुनियादी शिक्षा है। But you know what? In my nation, we don't even know to look for vision. क्या आप जानते हैं हमारे देश में हमें दर्शन देखना भी नहीं आता। I was a Christian for 10 years. I never once looked for a vision. 10 साल के मैं मसीह था लेकिन मुझे कभी भी दर्शन नहीं मिले। And I didn't receive any visions for 10 years. 10 साल तक मुझे कोई भी दर्शन नहीं मिला। Now I look for visions. I get visions every day. अभी मैं दर्शन खोजता हूँ और मुझे प्रतिदिन दर्शन मिलते हैं। According to my faith, it was unto me. अब मेरे विश्वास के अनुसार मेरे साथ हो रहा था। All right, so step number 1, let's say this together. I choose to look for vision. और आइए पहला कदम को हम कहते हैं आज मैं चुन लेता हूँ कि मैं दर्शन देखना चाहता हूँ। I will look for vision. मैं दर्शन देखना चाहूंगा। All right, so I looked, and behold, a door is standing open in heaven. And the first voice which I heard like the sound of a trumpet was speaking with me and said, come on up here. I want to show you what must take place after these things. इन बातों में जो मैंने दृष्टि की तो क्या देखता हूँ कि स्वर्ग में एक द्वार खुला हुआ है और जिसको मैंने पहले तुरी के शब्द में से अपनी 7 बातें करते हुए सुना था वही कहता है यहाँ ऊपर आ जा और मैं वे बातें तुझे दिखाऊंगा। इनका इन बातों के पूरा होने का अवश्य है। And in verse 2 it says he was immediately in the Spirit. और 2 पद में कहता है तुरंत मैं आत्मा में आ गया। That's an interesting phrase. और ये तो दिलचस्प बात है। And once he gets in the Spirit, he goes to the throne rooms and meets with angels. और जब वो आत्मा में आ जाता वो क्या देखता है कि वो स्वर्ग में सिंहासन के पास खड़ा है। He eats books and does lots of interesting things. वो किताब को खाता है और बड़ी अजीब-गरीब काम करता है। Say, I can do that. और आप कहे कि मैं भी कर सकता हूँ Because the Bible's meant to be lived. क्योंकि बाइबल मेरे जीने के लिए लिखा गया है। See, if you believe it, you can do it. यदि आप विश्वास करते हैं आप कर सकते हैं। Now that phrase in verse 2, I was in the Spirit. और ये बात को हम पढ़ते हैं मैं आत्मा में आ गया। And in the Greek it is, I became in the Spirit. और यूनानी भाषा में इस प्रकार है कि मैं आत्मा बन गया। Wouldn't it make more sense to put that at the beginning of verse 1? और अगर इसको पहला पद की शुरू में डालते तो कैसा रहता? And say, I was in the Spirit, and I looked, and I saw a door. और मैं आत्मा में आ गया, मैंने आंखें खोलकर देखा और मुझे एक द्वार नजर आया And I heard a voice. और मुझे एक आवाज सुनाई दी। Doesn't it make more sense to put John in the Spirit in verse 1? और पहले पद में अगर यूहन्ना आत्मा में आ जाता तो क्या अधिक मतलब नहीं बनता? As opposed to waiting till verse 2. और क्यों वो इंतजार कर रहा है दूसरे पद के लिए? And if he's not in the Spirit in verse 1, then what's he in verse 1? और यदि वो पहला पद में आत्मा में नहीं है तो पहला पद में वो किस स्थिति पे है? If we're not in the Spirit, we're in the flesh. और यदि वो आत्मा में नहीं है तो वो शरीर में है। So here he is in the flesh trying to get himself into the Spirit. अभी वो शरीर में है और आत्मा में आने की कोशिश कर रहा है। Have we ever been in the flesh and tried to get into the Spirit? और क्या कभी हम शरीर में होते हैं और आत्मा में प्रवेश करने की कोशिश करते हैं? The Bible says we're supposed to worship at all times in spirit and truth. और बाइबल कहता है कि हमें सर्वदा आत्मा और सच्चाई में आराधना करना चाहिए। And when you and I begin to worship, we're not always in the Spirit when we begin to worship. यदि आप और मैं परमेश्वर की आराधना करना चाहेंगे तो हमें भी आत्मा में होना होगा। We may feel that we're in the flesh. कई बार हम सोचते हैं कि हम शरीर में हैं।
But as we lift our hands and lift our hearts, we move from flesh to spirit and we get in the spirit. जब हम अपने हाथों को उठाते हैं, अपनी आवाज को उठाते हैं, शरीर से आत्मा में प्रवेश कर जाते हैं. And if you've experienced that, say amen. यदि आप इस बात को अनुभव किए हैं, हमारे साथ आप कहिए आमीन. And how many of us have some techniques that we use to get ourselves in the spirit during a worship time? और आराधना के समय में हम कुछ तरीकों का इस्तेमाल करते हैं कि हम आत्मा में प्रवेश करें. A lot of times we'll close our eyes. कई बार हम अपनी आंखों को बंद करते हैं. We may lift our hands. अपने हाथों को उठा सकते हैं. We lift our heart to the Lord. अपने दिलों को प्रभु की ओर दे देते हैं. We humble ourselves. अपने आप को नम्र करते हैं. We might clap our hands. हो सकता है कि हम ताली बजाएं. We might kneel. हो सकता है हम घुटने में आ जाएं. We might even picture things. और हो सकता है कि हम तस्वीरों को दिमाग में देखना शुरू करें. Some people picture the songs that they're singing. और कुछ लोग जिस गीत को गा रहे हैं अपने दिमाग में उसके तस्वीर बना लेते हैं. You can ask around your group and see what different things people do. आप अपने दल में जो लोग हैं उनको पूछ सकते हैं कि क्या वो अलग अलग काम करते हैं. Some people, when they worship, they actually picture themselves going through a door in the sky and going into the throne room and worshiping before the king. और कुछ लोग जब आराधना करते हैं इस तस्वीर को अपने दिमाग में रखते हैं कि वो स्वर्ग के सिंहासन में जाते हैं, परमेश्वर की दया के सिंहासन के पास जाके प्रभु की आराधना करते हैं. So people do a lot of different techniques to help get them into the spirit. परमेश्वर बहुत से लोग आत्मा में आकर प्रभु की उपस्थिति में आने के लिए बहुत कुछ करते हैं. My point is, we all have techniques that we use to get ourselves from the flesh into the spirit. बात यही है कि हम अलग अलग वस्तुओं का इस्तेमाल करते हैं, तरीकों का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम आत्मा में आकर प्रभु की आराधना करें. And I think John has some techniques also. अब मैं विश्वास करता हूँ कि यूहन्ना के पास भी कुछ तरीकाएं थे. If we look at verse 1, we can list all the different techniques we think we see John using. और यदि हम पहला पद को देखेंगे सारे तरीकों को हम देख सकते हैं जो यूहन्ना ने व्यवहार किया है. Well, number one is he looks for vision. और सबसे पहली बात वो अपनी दृष्टि को ऊपर करता है. And he hears a voice उसको एक आवाज सुनाई देता है inviting him to come on in. उसको न्योता दे रहा कि ऊपर आ जा. Well, when you and I worship, I think we hear an invitation in our heart saying, come and worship the King. और जब हम परमेश्वर की आराधना करते हैं मैं विश्वास करता हूँ कि हमारे दिल में एक आवाज आता है, एक न्योता आता है, आके राजाओं के राजा प्रभु की आराधना करो. Now, does he respond affirmatively? Does he say yes? और क्या उस बुलाहट को वो स्वीकार करता है? हाँ. I think he says, yes, I'm going to go worship the King. और वो कहता हाँ मैं जाऊंगा और राजा का आराधना करूंगा. I think he has faith. उसके पास विश्वास है. I think he has expectancy and belief. और मैं विश्वास करता हूँ कि उसके पास उम्मीद है और विश्वास है. Now, there's something else in verse 1. और एक पद में कुछ और बात है. He sees this door standing open in heaven. और वो देखता है कि स्वर्ग में द्वार खुला हुआ है. So where did that come from? वो कहाँ से आया? Is this a vision or is this a visualization? और ये एक दर्शन है या वो अपनी आंखों में देख रहा है? If it was going to be a vision, the Spirit would have to be leading. अगर ये दर्शन होता तो आत्मा के अगुवाई में होता. But he says the Spirit kicks in verse 2. और वो कहता है कि वो दूसरे पद में ही आत्मा में आया है. And this happens in verse 1. पर यह तो पहले पद में होता है. So I think it's a visualization. मैं विश्वास करता हूँ कि यूहन्ना अपने दिमाग में सोच रहा है. I think he's picturing a door in the sky. हो सकता मैं सोचता हूँ कि आसमान में वो एक दरवाजे के तस्वीर को देखने की कोशिश कर रहा है. And as he walks through the door in the sky, the Holy Spirit takes over and he says, man, now I'm in the Spirit. और जब वो उस द्वार में प्रवेश कर रहा है तब वो आत्मा में भर जाता है और तब वो कहता है कि हाँ अभी मैं आत्मा में भर गया हूँ. And when the Holy Spirit takes over our pictures, he can change them any way he wants to. और जब पवित्र आत्मा हमारे शरीर को भर देता है जैसा वो बदलना चाहे परमेश्वर हमें ऐसा बदल सकता है. And in this case, he changed it from a door in the sky to going to the throne room, the third heaven. और एक द्वार से बदलकर पवित्र आत्मा उसे उस स्थान पे ले जाता है परमेश्वर के सिंहासन जो तीसरा स्वर्ग है. So I think here's an example of a prophet who paints the first scene and God takes it into a 15-chapter vision. और हम यहाँ देखते हैं कि एक नबी है जो शुरुआत में अपने दिमाग को दर्शन देखने के लिए लगाता है और 15 अध्याय का दर्शन देखता है. So one more question. और एक सवाल, where did the door come from? ये द्वार आया कहाँ से है? If we go back to chapter 3 verse 20 of Revelation, अगर प्रकाशित वाक्य उसका 3 का 20 पद पढ़ेंगे,
That verse says, "Behold, I stand at the door and knock." और यहाँ लिखा जाता है कि देखो मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ। So my question to you is, where did the door come from? और मेरे सवाल आपके लिए ये है कि ये द्वार आया कहाँ से है? It was the last scene of his previous vision. उसके पिछले दर्शन का आखिरी तस्वीर है, So when he wanted another vision, क्योंकि वो और एक दर्शन देखना चाहता है। he took the last scene of the previous vision and held it up. पिछले दर्शन का आखिरी तस्वीर को वो अपनी नजर के सामने बनाए रखा And it became a stepping stone, and he stepped into the next vision. और उसके लिए पांव रखने वाला पत्थर का काम किया और वो अगले दर्शन में प्रवेश कर गया He changed it slightly. और वो उसे थोड़ा बदल देता है। Instead of Jesus knocking, in this case, he threw the door open and he walked on through. और बजाय के यीशु खटखटा रहा है, वो दरवाजा को खुला रखता है और अंदर प्रवेश करता है। Now, you and I can do that. आप और मैं भी कर सकते हैं। We can take a scene and we can hold it up and say, Holy Spirit, take this over. और हम एक तस्वीर को अपने दिमाग में सोचकर पवित्र आत्मा को कह सकते, पवित्र आत्मा इसे अब अपनी बस में कर लें। And I'm asking you to do that. और मैं आज आपसे पूछना चाहूंगा कि आप भी वैसा करें। And if you'll do that, I want you to say, I'll do that. और यदि आप करना चाहते हैं तो मेरे साथ कहिए, मैं करना चाहता हूँ। And if you'll do that, it'll take you into a wonderful new realm of visions. और यदि आप ऐसा करना चाहेंगे, दर्शन के एक नए स्तर में आप पहुंच जाएंगे। Okay, so let's talk about allowing God to restore our visionary capacity. और आइए आज हम बात करते हैं कि परमेश्वर हमारे दर्शन की योग्यताओं को बढ़ा दे। For me, my visual capacity did not work because I had disdained and scorned vision. और मैं इसीलिए मेरे दर्शन देखने का तरीका मेरे जीवन में काम नहीं कर रहा था, क्योंकि मैं दूरदर्शी नहीं था। So I had to repent of my disdain and scorn and unbelief. और मेरे जो अविश्वास था, मेरे जो कठिन हृदय था, उससे मुझे पश्चाताप करना पड़ा। And I said, God, I choose to believe. मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, परमेश्वर आज मैं विश्वास करने के लिए चुन लेता हूँ। And if you need to do that, then make that your prayer to God. यदि आप भी वैसा करना चाहते हैं, परमेश्वर के सामने यही आपकी प्रार्थना हो। Now, some people have fear that they're going to need to repent of. और कुछ लोग जो है डरते हैं। They're afraid that to use vision or the eyes of their heart is evil or cultish. वो लोग सोचते हैं, यदि आप अपने दिमाग में सोच रहे हैं, किसी तस्वीर को ले रहे हैं, तो वो गलत शिक्षा है और शैतानी है। And so if you have fear, then you need to repent and say, God, I repent of this fear. क्योंकि इसी के वजह से आपके जीवन में डर आता है, क्योंकि आपके जीवन में डर आया है, इसीलिए प्रभु से आप कहे, परमेश्वर इस डर से आज मैं पश्चाताप करता हूँ। And I bind this fear and I command it to leave me in Jesus' name now. इस डर को मैं बांध देता हूँ और इसी समय यीशु नासरी के नाम से मैं हुक्म देता हूँ, मेरे जीवन को छोड़ के चला जा। And you can pray that prayer several times until it's deepened, and use vision as you pray the prayer. और कई बार ऐसा प्रार्थना कर सकते हैं जब तक आप उस दर्शन में प्रवेश ना करें। If I want a vision to be from my heart, I make sure I use pictures as I pray it. और यदि मैं चाहता हूं कि मेरे दिल में मैं दर्शन देखूं, मैं हमेशा एक तस्वीर का इस्तेमाल करना चाहता हूं। I would see the little demon of doubt and I would bind it in the name of Jesus. मैं जब उस संदेह की दुष्ट आत्मा को देखता हूं, यीशु के नाम से मैं उसे बांध देता हूं। And I would see Jesus driving it out. और मैं देखता हूं कि यीशु उसे भगा रहा है। So use vision and flow as you pray these prayers. जैसे आप ये प्रार्थना को करते हैं, दर्शन का व्यवहार करें। All right, now some people have cut off the visual capacity for two different reasons. और कुछ लोग जो है दो कारण के वजह से अपने दिमाग में तस्वीरों के बारे में सोचना बंद कर देते हैं। Some people cut it off in order to avoid the sin of lust. और क्योंकि कुछ लोगों के दिमाग में व्यभिचार की सोच आता है, इसीलिए वो सोचते नहीं हैं। And some people cut it off in order to avoid an unpleasant scene. और क्योंकि उनके दिमाग में बहुत ही खतरनाक तस्वीरें दिखने के लिए आते हैं, इसीलिए वो देखते नहीं हैं। Maybe they were in a boat that capsized and they almost drowned and they have flashbacks that they're cutting off, saying no more. हो सकता है कि वो नाव में फंसे हुए होंगे और डूबने वाले होंगे और बार-बार उसकी याद आती होगी, इसीलिए वो कहते हैं और नहीं। Maybe they were in a house that burned down, they have flashbacks and they say no more flashbacks. हो सकता है कि वो एक घर में रहते थे, उसमें आग लग गया है और वो बात उनके दिमाग में आते हैं और वो नहीं चाहते कि वो तस्वीर दोबारा उनके दिमाग में आए।
Or it could have been a rape or any other negative scene that they say, I don't want to see this ever again. हो सकता है कि उनके साथ बलात्कार हुआ हो या कुछ और इसी तरह का हुआ हो, वो कहते कि मैं नहीं चाहता कि वो तस्वीर दोबारा मेरे दिमाग में आए. So those kinds of people have cut off vision entirely. और उसी प्रकार के लोग हमेशा के लिए दर्शन देखना बंद कर देते हैं. And they can't even picture their living room couch. और वो जो है अपने दिमाग के बारे में सोचना भी बंद कर देते हैं. They can describe it, but they can't actually see it in their mind. वो बता सकते हैं, व्याख्या कर सकते हैं, लेकिन अपने दिमाग में नहीं सोच सकते. So if you can't see your living room couch or a chair in your living room, then you've probably cut off vision entirely. यदि हो सकता है आपके बैठक के दृश्य आपको नजर नहीं आता, इसका मतलब ये है कि आप दर्शन देखने के बारे में आप अपने दिमाग को बंद कर रखे हैं. In that case, you'll need to repent for doing that. और उसी क्षेत्र में आपको वैसे करने के लिए पश्चाताप करना होगा. And just say, Lord, I repent for cutting off vision and I ask you to restore it and heal me. और आप कहेंगे, परमेश्वर, मैं दर्शन देखने वाली बातों को मैंने अपने दिमाग से हटा दिया है, इसीलिए आज मैं आपके सामने पश्चाताप करता हूँ. One young man came to me and he was shaking and he was white as a leaf. और ये एक जवान व्यक्ति मेरे पास आया और वो डरा हुआ था, थरथरा रहा था. He said, Mark, last time I looked for a vision, it was a pornographic view of Jesus hanging on the cross. और उसने कहा कि मार्क, जब पिछले बार मैं दर्शन देखने की कोशिश की, यीशु मसीह का नंगा तस्वीर मुझे नजर आया. He said, I don't want to see vision anymore. और मैं और आगे दर्शन देखना नहीं चाहता. So I asked him, did you used to read pornography? और मैंने उनको कहा कि क्या आप ऐसे नंगे तस्वीरों को देखते हैं? And he said, yes. उन्होंने कहा, हाँ, मैं देखता हूँ. I said, have you repented? क्या आपने पश्चाताप किया है? He said, yes. उन्होंने कहा, हाँ. I said, did anybody ever cast any demons out of you? क्या आपके अंदर से कभी कोई दुष्टात्मा को भगाया गया है? And he said, no. उन्होंने कहा, नहीं. And I said, well, I believe there's some demons there that need to be cast और out. मैं विश्वास करता हूँ कि तुम्हारे अंदर कुछ दुष्टात्माएं हैं जिनको डांट के भगाए जाना है. So he repented and we commanded them to leave right then. Sensuality, perversion, pornography, we said out in the name of Jesus. और वो पश्चाताप किया और उसके अंदर जितने भी दुष्टात्माएं थे, यीशु नासरी के नाम से हम सारे बुरे दुष्टात्माओं को डांट के भगाए. And he felt something lift off him. और उनको ऐसा लगा कि शरीर में कुछ उनको हल्का लग रहा है. And he went back and looked for vision and it was pure the next time. और अगले बार जाके वो दर्शन देखने की कोशिश किए और उनके दिमाग में बड़ी साफ सुथरी दर्शन आया. So these are all steps we can take to heal our visionary capacity. हमारे दर्शन देखने की योग्यता की चंगाई के लिए ये सारे तरीकों का हम व्यवहार कर सकते हैं. And once it's healed, we can begin to practice using the eyes of our heart. जब एक बार चंगाई पा जाते हैं, तब हृदय की आंखों का इस्तेमाल करते हुए हम दर्शन देखना शुरू कर सकते हैं. Now, if I want stronger arm muscles, I can do push-ups and I'll get stronger arm और muscles. यदि मैं अपनी बाजू को मजबूत करना चाहूंगा तो मैं दंड बैठक करूंगा. If I want stronger eye muscles, I can do some eye-up exercises. और यदि मैं चाहूंगा कि मेरे आंखों का मसल जो है वो मजबूत रहे तो मैं आंखों का व्यायाम करूंगा. Let me give you some eye-up exercises. और मैं आंखों का व्यायाम के बारे में बताऊंगा. One is just to visually enter into a Bible story और एक तो ये है कि आप आंखों के सामने एक बाइबल को कहानी को देखकर उस दर्शन में प्रवेश करते हैं and just simply picture the story and put yourself in as one of the characters. और उस तस्वीर को देख के उस कहानी में अपने आप को एक चरित्र के रूप में ढाल दें. That's the easiest eye-up exercise I know. और वो सबसे आसान आंखों का व्यायाम जो मैं जानता हूँ. And I encourage you to do that every time you read the Bible. और मैं आपको उत्साहित करूंगा जब भी आप बाइबल पढ़ते हैं आप वैसा करें. Now, when I intercede or pray for a person, I picture that person with Jesus next to them. और जब मैं किसी व्यक्ति के लिए प्रार्थना करता हूँ, मैं इस बात को सोचता हूँ और देखता हूँ कि यीशु उस व्यक्ति के पास खड़े हैं. And I'll take my hands off the scene and invite the Holy Spirit to take it over. और मैं वहां से अपने हाथ को हटा लेता हूँ और प्रार्थना करता हूँ कि पवित्र आत्मा उस तस्वीर को अपने वश में कर ले. And Jesus will come alive and begin to minister to the person, and whatever I see, I pray that into existence. यीशु को मैं वहां जीवित देखता हूँ और यीशु उस व्यक्ति के लिए जो कुछ कर रहा होता है मैं वैसा ही करता हूँ. Another thing we can do is listen to our dreams at night. और एक काम हम कर सकते हैं, रात को हम अपने सपनों के बारे में सोच सकते हैं.
Those are great ways for God to speak to us. वो बहुत अच्छा तरीका कि उसके द्वारा प्रभु हमसे बात करें। The Bible's full of dreams where God gave people revelation. और बाइबल जो है सपनों से भरा हुआ है, जहां परमेश्वर अपने प्रकाशन को अपने लोगों के जीवन में दिया। And we're going to do an entire series on Christian dream interpretation. और मसीह स्वप्न का अर्थ बताने के विषय में हम एक श्रृंखला बनाने जा रहे हैं। So we won't get into that right now. इस समय हम उसमें नहीं जा रहे हैं। Another thing you can do is during praise and worship, you can picture the songs you're singing. और एक काम हम कर सकते हैं, आराधना के समय में जो गीत हम गा रहे हैं उसके तस्वीर हम अपने दिमाग में सृष्टि कर सकते हैं। And I picture myself in the throne room with everybody else just worshiping the king. और मैं अपने आप को उस सिंहासन के पास ले जाता हूँ जहाँ सभी लोग परमेश्वर की आराधना कर रहे हैं। And if they're kneeling, then I kneel. यदि वो घुटने में आते हैं तो मैं भी घुटने में आता हूँ। If they're waving banners, then I wave my hands. यदि वो झंडा हिला रहे हैं तो मैं भी अपने हाथ हिलाता हूँ। And if I see them clapping and dancing, then I try to clap and dance. यदि वो ताली बजा के नाच रहे हैं तो मैं भी ताली बजा के नाचता हूँ। So I join into the worship that's taking place in the throne room of God. परमेश्वर के सिंहासन के सामने जो आराधना चल रही है वहां मैं अपने आप को शामिल करता हूँ। The other thing that you can do is picture things that you know are biblically true. और एक काम आप कर सकते हैं, ऐसे तस्वीरों को अपने दिमाग में आने दे जो आप सोचते हैं कि बाइबल के अनुसार सही है। I know that he's Emmanuel, God with me, so I picture him here next to me. अब मैं जानता हूँ कि वो इमानुएल परमेश्वर मेरे साथ है, तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि प्रभु मेरे साथ है। When we're together in a group, I know he's in our midst, so I picture him here in our midst. और जब हम एक झुंड में हैं, मैं जानता हूँ कि वो हमारे मध्य में है, तो मैं ऐसे सोचता हूँ जैसे परमेश्वर हमारे मध्य में है। And when I counsel, I picture him there with me and the counselee. और जब मैं किसी को सलाह दे रहा होता हूँ, मैं ऐसे सोचता हूँ कि परमेश्वर वहाँ है और वो हमें सलाह दे रहा है। And of course, we always tune to flow, so it's more than just a godly imagination, it turns into a vision. और केवल वो एक ईश्वरीय अनुभव नहीं होता, वो हमारे लिए एक दर्शन बन जाता है। When I drive down the road in the car, I'll picture him there in the seat next to me. और जब मैं रास्ते में गाड़ी चला रहा होता हूँ, मैं ये सोचता हूँ कि यीशु मसीह मेरे पास बैठे हुए हैं। I did notice if I was speeding, he was behind the car running, trying to catch up. और मैं ये सोचता हूँ कि अगर मैं जोर से भगा रहा हूँ अपनी गाड़ी को, मैं ये सोचता हूँ कि वो मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं। And then when I would slow down, he would crawl in the window and everything would be fine again. और जब मैं गाड़ी को धीमा करता हूँ तब वो खिड़की खोल के अंदर आ जाते हैं और सब कुछ सही हो जाता है। So he was telling me, Mark, slow down. और वो मुझे कहते हैं कि मार्क गाड़ी धीरे चलाना। When I exercise, I used to jog along the side of the road. और जब मैं व्यायाम करता हूँ तो मैं रास्ते के किनारे चलता हूँ। And I took about 3 months to practice using vision, and I practiced very intensely. और 3 महीने तक मैं दर्शन देखने की बातों को मैंने कोशिश किया और मैं लगातार कोशिश करता रहा। And any time I was aware that I was not seeing vision, I would look for vision. और जब भी मुझे ऐसा लगता है कि मैं दर्शन नहीं देख रहा हूँ, तब मैं दर्शन देखने का प्रयास करता। So here I am jogging and I'm talking to God, but I'm not really seeing him there. और मैं यहाँ चल रहा हूँ और परमेश्वर मुझे नजर नहीं आ रहा है। And I said, well, these are my months to learn to use vision. और मैंने कहा कि ये मेरा महीना है, दर्शन देखना मुझे सीखना है। So I thought, now where would he be? और मैंने सोचा कि कहाँ होगा। I thought maybe he's here on my left side. और मैंने सोचा कि हो सकता है यीशु मेरे बाएं तरफ है। But in America, that means he would have fallen into the ditch. और अगर बाएं तरफ यीशु होगा तो हमारे अमेरिका में बाएं तरफ हमेशा खड्डा होता है, तो यीशु खड्डे में गिर जाएगा। I said, maybe he's on my right side. अब मैं ये सोचता कि बाएं तरफ नहीं, वो मेरे दाएं तरफ होना चाहिए। But that would have meant a car would have hit him. और अगर वो दाएं तरफ होगा तो कोई कार आके उसे उड़ा देगा। So I thought, well, maybe he's in front of me. और मैं ये सोचता कि वो मेरे सामने होगा। And I thought, no, I can't have any fellowship with the back of his neck. नहीं, अगर वो मेरे और पीठ कर देगा तो उसके साथ तो बातचीत हो नहीं पाएगा। So I thought, well, maybe he's behind me. और मैंने सोचा कि हो सकता है वो मेरे पीछे हो। And I thought, well, Jesus is never behind. That's ridiculous. और मैंने सोचा कि यीशु कभी किसी का पीछे हो ही नहीं सकता, ये तो बड़ी अजीब बात है। So I said, God, this vision thing is hard. और मैंने कहा परमेश्वर ये दर्शन वाली बात बड़ी कठिन है। And a spontaneous thought lit up on my mind. और स्वाभाविक विचार मेरे दिमाग में आते रहे। He said, why don't you let me be where I want to be? और परमेश्वर मुझे कहा कि जहां मैं रहना चाहता हूँ मुझे वहां क्यों ना तू रहने देता। I said, that's a great idea. Where do you want to be? और मैंने कहा प्रभु वो एक बहुत अच्छा विचार है, आप कहाँ रहना चाहते हैं। Into my mind popped a picture and a song. और मेरे दिमाग के अंदर एक गीत और एक तस्वीर अचानक आ गया। The song was, at thy right hand, there's treasures forevermore. और वो गीत इस प्रकार के है,
तुम्हारे दाहिने और हमेशा की संपत्ति है। The picture was Jesus at my right side floating along next to me. तस्वीर ये था कि यीशु मेरे दाहिने तरफ मेरे साथ तैर रहे थे। He wasn't running, he wasn't sweating, he was floating. वो दौड़ नहीं रहे थे, ना तो उन्हें पसीना निकल रहा था, वो तैर रहे थे। I was running, I was sweating. और मैं दौड़ रहा था, मुझे पसीना आ रहा था। So there he was with me. और वो वहां मेरे साथ था। So for me, I spent about 3 months intensely saying, I want to see him everywhere I'm at. और 3 महीने तक मैं इसका प्रयास करता रहा, जहां कहीं भी मैं रहूंगा, यीशु को मैं देखता रहूंगा। And I'm going to encourage you to take several weeks and just intensely practice seeing Jesus with you. और मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि सर्वदा आप इस बात का प्रयास करते रहे कि यीशु आपके साथ है और आप उनको देख रहे हैं। Because the Bible says he is Emmanuel, he is with you. और बाइबल कहता है कि यीशु इम्मानुएल है, वो आपके साथ है। And you can do more than just think that idea. और उस विचार से भी परे आप कर सकते हैं। You can picture it. आप उसको तस्वीरों में देख सकते हैं। And a picture's worth 1,000 words. और जो तस्वीर है हजारों शब्दों से भी अधिक चीजों को बयान करता है। So if you picture it, it will have 1,000 times more power to impact you. यदि आप उसे अपने दिमाग में तस्वीर के रूप में सोचेंगे तो 1000 गुना अधिक उसका प्रभाव होगा। Your faith will be increased 1,000-fold. तुम्हारे विश्वास 1000 गुना बढ़ जाएगा। It's part of what makes us children of faith. और इससे हम विश्वास की संतान कहलाएंगे। Let me give you an example from Scripture. और वचन से मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा। Abraham's called the father of faith. अब्राहम जो है विश्वास का पिता कहलाते हैं। And that means his life exemplifies the things you and I have to do to move in faith. इसका मतलब ये है कि उनके जीवन एक उदाहरण है जिसके अनुसार हमारे जीवन में होना है। So faith began for Abraham when God spoke a rhema word to him. जब परमेश्वर रेमा शब्द अब्राहम को बोला, उसी समय उसका विश्वास उत्पन्न हुआ। He said, you're going to have thousands of children. उसने कहा कि तुम्हारे पास हजारों संतान होंगे। And then God gave him a vision or a picture. और तब परमेश्वर एक दर्शन दिया, एक तस्वीर दिखाया। He said, see the stars in the sky? और वो कहता है आसमान के तारागण को देख, You're going to have that many children. तुम्हारे पास इतने बच्चे होंगे। And the next verse says this. और अगला पद इस प्रकार कहता है, Then Abram believed. तब अब्राहम विश्वास किया। Faith was ignited when God gave him a picture. विश्वास प्रज्वलित हुआ जब परमेश्वर उसके दिमाग में एक तस्वीर दिया। That's Genesis chapter 15 verses 5 and 6. उत्पत्ति उसका 15 अध्याय उसका 5 और 6 पद। So if you and I want to be children of faith, यदि आप और मैं विश्वास का संतान बनना चाहते हैं, we need 2 things from God. परमेश्वर से हमें 2 चीजें चाहिए। We need a rhema word spoken into our hearts, हमारे दिल में एक रेमा शब्द कहा जाना है। and we need a vision or a picture given to us by God. परमेश्वर के द्वारा हमारे जीवन में एक तस्वीर आनी चाहिए। And we want to be children of faith. हम विश्वास का संतान होना चाहते हैं। So we want to press in and become seers. हम जो है आगे बढ़ना चाहते हैं और दर्शन देखने वाले बनना चाहते हैं। Whenever the Bible uses the word imagination, here's what it says. जब कभी बाइबल कल्पना शब्द का व्यवहार करता है, इसका अर्थ यही It says है। imagination of the heart. वो कहता है हृदय की कल्पनाएं। It never once says imagination of the head. एक बार भी नहीं कहा कि दिमाग की So the कल्पनाएं। ability to picture is a heart function. जो सोचने का जो योग्यता है वो आपके दिल की काम है। Now I'm really interested in faculties in my heart. और अभी मेरे दिल में जो योग्यताएं हैं उसको लेके मुझे बड़ी आराम लगता है। Because I want to live in my heart because God lives in my heart. मैं अपने दिल में रहना चाहता हूँ क्योंकि परमेश्वर मेरे दिल में रहता है। And I want heart flow to come out through my lips. और मैं चाहूंगा कि मेरे दिल से वो बातें मेरे होंठों से बाहर आए। And I want faith in my heart. मैं चाहूंगा कि विश्वास मेरे हृदय में हो। Because if I can believe in my heart, I can cast a mountain into the sea. क्योंकि यदि मैं अपने दिल में विश्वास करूंगा तब एक पत्थर को हटा के मैं समुद्र में फेंक सकता हूँ। Well, to believe in my heart, I believe means to believe with pictures. और दिल में विश्वास करने का मतलब ये है कि एक तस्वीर के साथ मैं अपने हृदय में विश्वास करता हूँ। If a picture deepens my faith, I understand why it's worth 1,000 words. और यदि एक तस्वीर मेरे विश्वास को गहरा कर सकता है तो मैं ये सोच सकता हूँ कि क्यों एक तस्वीर हजारों गुना शब्द को इस्तेमाल करता है। So I'm asking all of you to become comfortable with vision. और मैं आप सबको निवेदन करना चाहूंगा
कि आप दर्शन को लेके विचलित ना हो। I'm asking you to become like Jesus, अब मैं चाहूंगा कि आप यीशु के समान बने, to only do what you see the Father doing, केवल पिता को जो आप करते हुए देखते हैं उसी काम को करें। to make vision a normal, natural, daily part of your life. दर्शन को आप अपनी प्रतिदिन जीवन के स्वाभाविक भाग बना ले। And I'd like you to journal and ask the Lord a couple questions. और मैं चाहूंगा कि आप लिखना शुरू करें और परमेश्वर से कुछ सवाल पूछें। Just write these down on a sheet of paper. एक कागज में आप इसे लिखना शुरू करें। Lord, how important is it to use the eyes of my heart? परमेश्वर, मेरे हृदय की आंखों का इस्तेमाल करना मेरे लिए कितनी महत्वपूर्ण बात है। Lord, how important is it to use the eyes of my heart? परमेश्वर, मेरे हृदय की आंखों का इस्तेमाल करना मेरे लिए कितना महत्वपूर्ण बात है। How have I been using them? मैं कैसे इनका व्यवहार कर रहा हूँ? How have I been using them? कैसे मैं इसका व्यवहार कर रहा हूँ? And how would you have me use them? आप कैसे इसका व्यवहार करते? How would you have me use them? आप कैसे इसका व्यवहार करते? And let's take a few minutes and just journal. और आइए कुछ समय लेते हैं और लिखना शुरू करते हैं। And when you're done journaling, turn to someone next to you and share your journaling with them. जब आप लिखना खत्म करेंगे, किसी और के पास जाके जो आप लिखे हैं वो बात आप पढ़ के सुनाइए। And then have a few people come to the front of the room and share their journaling with the entire group. और कुछ लोग जो है सामने आकर सभी लोगों को अपना लेख पढ़ के सुनाएं। So let's enter into a vision. और आइए एक दर्शन में प्रवेश करते हैं। Holy Spirit, we ask that you give each one of us a vision. पवित्र आत्मा, हम विश्वास करते हैं कि आप हम सबको एक दर्शन दे रहे हैं। Allow us to see Jesus and hear his voice. अनुमति दे कि हम यीशु को देखें और उसकी आवाज को सुनें। We open our hearts to you, Lord. हम अपनी आंखों को आपके लिए खोलते हैं प्रभु। I'd like you to see a picture of you and Jesus on the hillside in Galilee. और मैं चाहूंगा कि आप उस तस्वीर को देखना शुरू करें जहां आप और यीशु गलील के पहाड़ी प्रांत पे हैं। He is very excited that you can see. वो बहुत ही उत्साहित है क्योंकि आप उसको देख सकते हैं। And he's pointing things out for you to see. और वो चीजों को आपको दिखा रहे हैं ताकि आप देख सकें। And as you follow his finger, और जब आप उसके उंगली के इशारे की ओर देख रहे हैं, he's pointing all the way across the Sea of Galilee to the mountains that are going up into the clouds. और गलील के झील के पार जो पहाड़ियां हैं उनके चोटी में जो बादल है उसके ओर यीशु अपनी उंगली कर रहा है। And he said, my Father made these for you to enjoy. और वो कहता है, मेरे पिता इसीलिए इन पहाड़ों को और बादलों को बनाया ताकि तुम उसका आनंद लो। And then Jesus lays down on the hillside on his back. तब यीशु पीठ के बल पहाड़ी पर लेट जाता है। And you become a young child and you lay on your back next to Jesus. और आप जो है एक छोटा सा बालक बन जाते हैं और यीशु जैसे बैठा हुआ है अपनी पीठ यीशु की ओर करके बैठ जाते हैं। And Jesus starts pointing out cloud formations that are drifting lazily by. और यीशु जो है कुछ और जानकारियों को आपको दिखाता है। And you find yourself smiling and laughing and giggling and just enjoying. और आप देखते हैं कि यीशु के सामने आप बैठे हुए हैं, आप हंस रहे हैं, खेल रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं। And Jesus said, my Father made this for you to enjoy. और यीशु कहता है, मेरे पिता इसीलिए इस चीज को बनाया ताकि आप खुश रहें। And then you find yourself sitting there on the hillside next to Jesus. तब अपनी आप को आप पाते हैं कि आप पहाड़ के किनारे बैठे हुए हैं। And you look over at him. और आप उसके ओर देखते हैं। You can see his long flowing white robes. आप उसके लंबे कुर्ता को देख सकते हैं। And the sandals on his feet. उसके पांव में जूती है। And the laughter in his eyes. उसके आंखों में मुस्कुराहट है। And the smile on his lips. उसके होठों में मुस्कुराहट है। And you put a big smile on your own lips. आप अपनी होठों में मुस्कुराइए। And you say, thank you, Jesus, for being here with me. आप कहें, प्रभु मैं आपका धन्यवाद करता हूं क्योंकि आप मेरे साथ हैं। And I'd like you to ask him one of those questions you've written मैं चाहूंगा down. कि आप इन सवालों में से एक यीशु को पूछें। Lord, what do you want to say to me about vision? परमेश्वर, दर्शन के बारे में आप मुझे क्या बताएंगे? And then just fix your eyes upon Jesus. अब अपनी आंखों को यीशु के ऊपर लगाइए। And tune to spontaneity. स्वाभाविक रूप से आने वाली शब्द की ओर अपनी ध्यान लगाइए।
And just begin to write down the spontaneous flow of thoughts that are coming back to you. स्वाभाविक विचार जो लगातार आपके दिमाग में आ रहा है उसे आप लिखना शुरू करें। I'm going to ask you to write in childlike faith for about 5 minutes. अब मैं चाहूंगा कि बच्चों के विश्वास के समान अब 5 मिनट तक लिखना शुरू करें। And Father, we thank you for what you speak to us. पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आप हमसे बात कर रहे हैं। In Jesus' name, यीशु के नाम से amen. आमीन। We are excited to share with you 2 more examples of journaling. लेख का और एक उदाहरण आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। And we have with us Neeraj and Spurgeon. हमारे पास नीरज और स्पर्जन है। Welcome. आपका स्वागत हो। And this is journaling you had during your first week, is that correct? ये क्या सही बात है कि आपकी परमेश्वर से सुन के लिखने का ये पहला हफ्ता है? All right, we're going to start with Neeraj. How about if you share the question you asked the Lord and what he said back? हम नीरज से शुरू करेंगे। आप बताइए कि प्रभु से आपने क्या सवाल पूछा और परमेश्वर ने क्या कहा? I asked the Lord, what do you want to say to me about using the eyes of my heart? मैंने परमेश्वर से कहा, प्रभु मेरे हृदय की आंखों का व्यवहार करने के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? And Jesus answered me, my son, I made you a spiritual being. यीशु ने कहा कि बेटा मैंने तुझे आत्मिक प्राणी बनाया है। I am also a spirit. अब मैं भी आत्मा हूँ। The relation between you and me is a spiritual one. और आप और मेरे बीच में जो रिश्ते हैं वो आत्मिक रिश्ते हैं। To see into the spiritual realm, you need to use the eyes of your heart. इस आत्मिक दुनिया में देखने के लिए आपको आत्मा का आंख का व्यवहार करना होगा। And let me tell you that your enemy is also spirit. अब मैं तुझे बताना चाहता हूँ कि तेरा दुश्मन भी आत्मा है। To see his fiery darts, you need to use the eyes of the heart. और उसकी जलती हुई तीरों का सामना करने के लिए तुझे विश्वास की आंखों का सामना करना होगा। I use them to look at me. अब मैं उसे इस्तेमाल करूंगा कि तू मेरे ओर देखे। I have opened the eyes of your heart. मैंने तेरे हृदय की आंखों को खोल दिया है। That is why you see me. इसीलिए तू मुझे देख सकता है। Don't you enjoy looking at me? क्या मेरे ओर देखते हुए तू आनंद नहीं लेता? Watching these beautiful clouds, इस सुंदर बादल को देखते हुए, seeing these birds, इन पंछियों को देखते हुए, just laying with me, मेरे साथ समय बिताते हुए। I answered to the Lord, मैंने Lord, I प्रभु से love कहा, it. प्रभु मुझे बहुत पसंद है। I wish this never ends. मैं तो ये सोचता हूँ कि ये कभी बंद ही ना हो। And then the Lord said, तब परमेश्वर ने कहा, it doesn't have to. इसको बंद होने की जरूरत ही नहीं है। You can come to me and look to me whenever you want. जब कभी भी तू चाहे मेरे पास आके मुझे मिल सकता है। I am your father, your friend. मैं तेरा पिता हूँ, तेरा दोस्त हूँ। My arms are always wide open for you. मेरे बाहों तेरे लिए हमेशा खुला है। Then I said, Lord, how do I control the eyes of my heart? तब मैंने कहा, प्रभु मेरे हृदय की आंख को मैं कैसे नियंत्रण करूं? And then he answered, whatever you fix your heart on, तब उन्होंने कहा, जिस चीज पर तू अपनी आंखों को लगाएगा, whatever you are seeking, जो तू ढूंढ रहा है, is what you're looking at with the eyes of your heart. अपने हृदय से उसी चीज को तू देख रहा है। Then I said to the Lord, तब मैंने परमेश्वर से कहा, Daddy, I want to fix my eyes on you. पिता मैं अपनी आंखों को आप पर लगाना चाहता हूँ। Then Jesus said, good for you, my son. तब यीशु ने कहा, बेटा बहुत अच्छी बात है। Then I said, love you, Father. मैंने कहा, पिता मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। And then Jesus said, I have always loved you, my तब son. यीशु ने कहा, बेटा मैं तुझे हमेशा बहुत बहुत प्यार किया है। Let's give him a big hand, all right? और आइए भाई के लिए जोरदार ताली बजाते हैं। That was wonderful journaling. Thank you. ये बहुत ही अच्छा लेख था। बहुत बहुत धन्यवाद। It's 100% God. 100% परमेश्वर की ओर से है। Thanks for sharing it. धन्यवाद हमारे साथ बांटने के लिए। All right. Spurgeon, what did you ask the Lord and what did he say to you? स्पर्जिन, आप बताइए कि आपने परमेश्वर से क्या पूछा और परमेश्वर ने आपसे क्या बात किया? Before I would go through my journal, इससे पहले कि मैं अपनी लेख को पढ़ के सुनाऊं, I just want to encourage the people who will see this video.
और मैं इन सबको उत्साहित करना चाहता हूँ जो इस वीडियो को देख रहे हैं। It's very easy to conversate with God. परमेश्वर के साथ बात करना बहुत आसान है। This is my first week of general with God. परमेश्वर के साथ सुनकर मेरा ये पहला लेख है। And I asked God, what do you want to say about my future? मैंने प्रभु से कहा, प्रभु मेरे भविष्य के बारे में तू क्या कहना चाहता है? He said, son, उसने कहा, बेटा, it's not because of your potential. ये तेरे योग्यता के अनुसार नहीं है। It's not because of your brilliancy. इसीलिए नहीं कि तू बुद्धिमान है। Where you are right now. और जहाँ कहीं भी तू है, It's because of your mom prayer. ये तेरे माँ की प्रार्थना के द्वारा है, Which I heard. जो मैंने सुना है। Believe and ask me. तो विश्वास कर और मुझसे प्रार्थना कर। I will provide wisdom and skill. और मैं तुझे बुद्धि दूंगा, तरीका बताऊंगा To do things. काम को करने के लिए, Just like Solomon did. जैसे सुलेमान ने किया। Just ask me with your whole faith. पूरे विश्वास से तू मुझे मांग। Just like written in the book of Jacob. जैसे याकूब की पुस्तक में लिखा है, Verse first with verse. और उसका पहला अध्याय में, Ask me in the faith. अब विश्वास से तू मांग And I will provide you. और मैं तेरी जरूरतों को पूरा करूंगा। I know your needs. मैं तेरी जरूरतों को जानता I हूँ। will provide you according to that. मैं उसी के अनुसार तेरी जरूरतों को पूरा करूंगा। But keep a close relation with me. मेरे साथ तेरे रिश्ता सही हो। Amen. आमीन। Let's give him a big hand, all right? और आइए इनके लिए जोरदार ताली बजाते हैं। Thank you for sharing. धन्यवाद। It's 100% God. ये 100% परमेश्वर है। And as Spurgeon has said, it's easy to journal. स्पर्जन ने कहा कि परमेश्वर से सुन के लिखना बहुत आसान है। The journaling that you're hearing happened during the first week of their journaling. जो लेख आप सुन रहे हैं उनके लिखने का पहले हफ्ते का है। So make journaling part of your life परमेश्वर से सुनकर लिखना अपने जीवन का एक भाग बना लें। and bounce your journaling off from your spiritual advisors. आप अपने आत्मिक सलाहकारों को अपने लेख पढ़ सुनाएं। Don't neglect doing that ऐसा करने से कभी पीछे ना हटें, because that's what builds up your faith. क्योंकि इससे आपका विश्वास बढ़ेगा। And the Bible says that's how we know that our journaling is actually from God. और बाइबल कहता है उसी प्रकार से हम जानेंगे कि हमारे लेख सही है या नहीं। We don't figure it out with our own heads. हम अपने दिमाग से नहीं बना लेते। It's in the mouth of 2 or 3 witnesses that it's confirmed. 2 या 3 व्यक्ति के गवाहों के द्वारा बातें सिद्ध किए जाते हैं। So if you're saying, I don't know if my journaling is me or God, यदि आप कहते कि मुझे नहीं मालूम कि ये लेख प्रभु की ओर से है या नहीं, the way that you know is by bouncing it off from a couple people. और इस प्रकार आप जानेंगे कि अपने लेख को 2 या 3 व्यक्ति के सामने पढ़ के सुनाएं। So I pray God bless and anoint you this week as you journal. मैं प्रार्थना करता हूँ कि परमेश्वर इस हफ्ते आपको आशीष दे जब आप परमेश्वर से सुन के लिखते हैं। In Jesus' name. यीशु के नाम से Amen. आमीन। आमीन।